ऐसे तो दोस्तों शेडर मशीन बहुत सारी चीज़ों का कचम्बर बना देता है, लेकिन क्या होगा अगर शेडर मशीन में ट्रेन की पटरी को डाल दिया जाए। इसे एक्सपेरिमेंट किया है मिस्टर मशीन वालों ने। पहले तो इन्होंने शेडर मशीन में बहुत सारी चीज़ों को डाला और देखते ही देखते उन लोगों का कचम्बर बन गया। और अब बारी आती है ट्रेन की पटरी की। तो दोस्तों जैसे ही ट्रेन की पटरी को शेडर मशीन में डाला गया, आप खुद ही देख लीजिए क्या हुआ। ओह माय गॉड, शेडर मशीन ही रुक गई। तो दोस्तों देखा आप लोगों ने कैसे कि इस ट्रेन की पटरी ने शेडर मशीन को ही बंद कर दिया। यार वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।